नमस्कार दोस्तों, क्या आपके फ़ोन में प्रॉब्लम हो रही है? आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है या बहुत ही कम आ रही है? जैसे मेरा यहाँ पर कॉल आ रहा है और मुझे उसकी आवाज़ नहीं आ पा रही है। इस तरीके से आपके जो कॉल की आवाज़ भी है वो भी बहुत ही कम आ रही होगी। इस प्रॉब्लम को आज सोल्व करने वाले, जिससे आपके फ़ोन की जो वॉल्यूम की आवाज़ है वो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि तेज़ हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको नीचे दिखाई देगा साउंड एस वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा मीडिया रिंगटोन अलार्म। आपको मीडिया देखना है तो आप यहाँ से मीडिया से इसकी आवाज़ जो है वो बढ़ा सकते हैं, यानी कि सॉन्ग वगैरह पे आवाज़ बढ़ा सकते हैं। इसके बाद इसके आपको नीचे आ रहा होगा रिंगटोन। अब आपको अगर रिंगटोन की आवाज़ बढ़ानी है तो आप इसकी तरीके से या तो ज़्यादा बढ़ा सकते हैं या थोड़ा सा कम बढ़ा सकते हैं। आपको जिस हिसाब से लगे अच्छा उस हिसाब से बढ़ा। आप तीसरे नंबर पे अलार्म, इसकी भी आपको जो आवाज़ है वो बढ़ा लेनी है। इस तरीके से आपके जो फ़ोन की आवाज़ है वो बढ़ जाएगी, यानी कि तेज हो जाएगी। यदि फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो आपको दूसरा ऑप्शन बताता हूँ, यानी दूसरा तरीका बताता हूँ। इस तरीके के बाद आपकी जो फ़ोन की वॉल्यूम की आवाज़ की शिकायत है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए आपको सबसे पहले आपको बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर से नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ तो आपको थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे लिखा होगा DND, इसको आपको अगर ऑन है तो आपको ऑफ कर देना है। यदि कुछ के फ़ोन में ये आइकन नहीं आ रहा है तो उसके लिए मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ। आपको बैक करने के बाद आपको सेटिंग पर जाना है। जैसे मैं यहाँ पे सेटिंग पर क्लिक कर देता हूँ। अब आपके सामने नया पेज खुला होगा। यहाँ पे लिखा होगा साउंड एस वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना होगा। यहाँ पे आपको दिखाई देगा डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे आपकी ऑन है तो आपको इसे ऑफ कर देना है। इस तरीके से आपकी जो सेटिंग है वो ऑफ में हो जाएगी, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब जो सेटिंग थी वो ऑफ हो जाएगी। आई होप अब आपकी जो फ़ोन की आवाज़ की जो समस्या थी वो खत्म हो गई होगी और आपको ऑन ऑफ करना भी आ गया होगा और वॉल्यूम की आवाज़ भी बढ़ानी आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।